डंगे की नींव की खुदाई का काम जो कल रह गया था, सुबह गौशाला से आने के बाद पहले वो किया और फिर जो पत्थर मिट्टी के नीचे दब गए थे उन्हें हटाया। आज नींव में पहले बजरी डालनी थी तो उसका मटेरियल भी रेडी कर दिया और फिर मिस्त्री साहब को कॉल किया। अपनी तरफ से तो मटेरियल हमने पूरा ही बनाया था, लेकिन इतना ज्यादा बन गया था कि बजरी डालते डालते हमें रात ही हो गई, तो दूध निकालने के लिए मम्मी जी को ही जाना पड़ा। ये तो अच्छा हुआ गोरी के लिए सुबह ही मैं चारा काट कर आया था, वरना कुन्नू से बेटे निकाल कर डालनी पड़नी थी। अब कल से डंगे की चिनाई का काम भी शुरू कर देंगे।